कहानी का नाम रात्रि का काला अंधकार। यह कहानी एक पुराने गांव की है जहां कभी सूरज की किरणें नहीं पहुंचती और कभी बारिश नहीं होती। गांव का नाम था कब्रचुरी और इसके चारों ओर घना जंगल था। दिन में कुछ हल्की रोशनी मिलती थी, पर रात के अंधकार में सब कुछ जैसे जीवित हो उठता था। गांव का एकमात्र बड़ा घर था कृष्ण भवन, जहां कुछ दशकों पहले एक भयानक हत्याकांड हुआ था। उस हत्याकांड के बाद घर को छोड़ दिया गया और कोई भी वहां जाने की हिम्मत नहीं करता था। गांव वाले कहते थे, जो भी उस घर में जाता है वह कभी वापस नहीं आता। राहुल एक साहसी युवक जो हमेशा रहस्यों की तलाश में रहता था, एक दिन ठान लिया कि वह इस रहस्य को जानकर रहेगा। उसे यह नहीं पता था कि वह जिस रास्ते पर कदम रख रहा है वह उसकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल देगा। राहुल जब गांव में पहुंचा तो वहां के बुजुर्गों ने उसे चेतावनी दी। उन्होंने कहा, उस घर में जो हुआ उसे जानने की कोशिश मत करो। जो जानता है वह कभी वापस नहीं आता। लेकिन राहुल का मन था कि वह इस रहस्य का पता लगाएगा। उसने उस घर की ओर कदम बढ़ाए और जैसे ही वह बढ़ा उसे महसूस हुआ कि जैसे कोई अदृश्य शक्ति उसे खींच रही है। राहुल कृष्ण भवन के सामने खड़ा हो गया। घर पुराना खंडहर हो चुका था, लेकिन फिर भी उसमें एक रहस्यमयी सुंदरता थी। खिड़कियां बंद थीं और दीवारें मिट्टी के साथ मिलकर टूटने के कगार पर थीं। उसके हाथ में एक पुरानी कांच की लालटेन थी जो उसके रास्ते को रोशन कर रही थी। वह धीरे धीरे घर की ओर बढ़ने लगा। घर में प्रवेश करते ही एक ठंडी हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया। हवा में एक अजीब सी गंध थी, मिट्टी की, मृत शरीर की और कुछ अनजान। राहुल ने अपनी लालटेन को और करीब किया और देखा कि दीवारों पर कुछ अजीब चित्र बने थे। चित्र जैसे जीते जागते थे और वे उसकी ओर देख रहे थे। राहुल ने गहरी सांस ली। राहुल घर के अंदर और आगे बढ़ने लगा और अचानक उसे एक अजीब आवाज सुनाई दी। ये एक हल्की रोने की आवाज थी जो कहीं दूर से आ रही थी। वह आवाज उसे एक कोने से सुनाई दी। राहुल उस आवाज का पीछा करते हुए एक पुराने कमरे के सामने खड़ा हो गया। कमरे का दरवाजा सील था, लेकिन एक अजीब शक्ति ने उसे खोलने पर मजबूर कर दिया। कमरे में घुसते ही राहुल को एक खौफनाक दृश्य दिखाई दिया। कमरे के एक कोने में एक पुराना बिस्तर रखा था और उसके पास एक मिट्टी से सना हुआ गुड़िया खड़ा था। गुड़िया की आंखें खुली हुई थीं और उसके चेहरे पर एक अजीब सी हंसी थी। राहुल गुड़िया के पास गया और अचानक गुड़िया एक अजीब आवाज में घूम गई और उसकी तरफ घूरने लगी। राहुल का शरीर सुन्न हो गया। उसकी नसों में एक ठंडक दौड़ गई। राहुल जितना घर के अंदर और गहरे जाने लगा, वह उतनी ही अजीब घटनाओं का सामना करने लगा। दीवारें जैसे जीवित हो उठ रहीं। राहुल को हर पल ऐसा लग रहा था कि कोई अदृश्य शक्ति उसका पीछा कर रही है। अचानक वह एक और कदम बढ़ाता है और एक अजीब सी आवाज सुनता है, ये जैसे किसी के पैरों की आवाज हो। राहुल चौंक कर मुड़ा, लेकिन कुछ नहीं दिखाई दिया। उसके शरीर में एक अजीब सी झंझनाहट होने लगी, जैसे कुछ उसे भीतर से बाहर खींच रहा हो। घर के एक अंधेरे कोने में राहुल को एक पुराना टूटा हुआ आईना दिखाई दिया। जैसे ही उसने आईने की ओर देखा, एक खौफनाक दृश्य सामने आया। एक मृत शरीर की अक्स जो उसे घेरने लगी। आईने में उसकी छाया और असली राहुल के बीच अंतर था। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वह सिर्फ एक भूतिया रूप बन चुका हो और उसकी आत्मा धीरे धीरे बाहर निकल रही हो। एक अदृश्य शक्ति ने उसे घेर लिया और उसे महसूस हुआ कि वह अब कभी बाहर नहीं निकल पाएगा। घर के दीवारें, खिड़कियां, दरवाजे, सब कुछ उसे अपनी ओर खींच रहा था। राहुल का शरीर धीरे धीरे कमजोर हो रहा था। वह समझने लगा कि वह अब जीवित नहीं है, बल्कि एक अंधेरे रहस्य का हिस्सा बन चुका है। घर की दीवारें, खिड़कियां और दरवाजे उसे और उसके शरीर को अपनी गिरफ्त में ले रहे थे। वह जानता था कि वह कभी बाहर नहीं जा पाएगा, क्योंकि अब वह उस घर के रहस्यमय अंधकार में समा चुका था। इस प्रकार राहुल की आत्मा उस घर के रहस्य का हिस्सा बन गई और उसकी कहानी अब एक काले अंधेरे की तरह सुनाई देती थी, जो जीवन से कहीं अधिक भयानक था।